गाइस गुड मॉर्निंग। तो आज का अमेजन डेली क्विज में रिवॉर्ड है फुजी फिल्म इंस्टेंट कैमरा। तो आज का डेली अमेजन क्विज शुरू कर देते हैं। सही आंसर्स हम सारे आपको दे रहे हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल में जुड़ी रहिए ताकि आपको पहले आंसर मिल जाए। स्टार्ट क्विज कर देते हैं हम। तो पहला क्वेश्चन है, नॉट बीइंग एबल टू डिसाइड ऑन ए वर्ड ऑफ द ईयर व्हिच पब्लिकेशन इंस्टेड रिलीज्ड ए वर्ड्स ऑफ ए अनप्रेसिडेंट ईयर रिपोर्ट इन 2020। इसका आंसर होगा ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी, तीसरा वाला ऑप्शन। सेकंड क्वेश्चन बात करते हैं, व्हिच ऑफ दिस इज द इंडियाज फर्स्ट इंडिया अर्थ इमेजिंग सैटेलाइट स्टार्टअप दैट विल सून पुट ए कॉन्स्टलेशन ऑफ 30 माइक्रो सैटेलाइट्स इन ऑर्बिट। इसका आंसर होगा पिक्सल, लास्ट वाला ऑप्शन। वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन है, इन दिसंबर 2020 हु एक्वायर्ड बोस्टन डायनेमिक्स, ए कंपनी नोन फॉर द सीरीज ऑफ डायनेमिक हाईली मोबाइल रोबोट्स। तो इसका आंसर होगा Hyundai, पहला वाला ऑप्शन। इमेज देख लीजिए, नोन एज द ईस्ट साइड गैलरी वेयर इज दिस कपल टेकिंग द पिक्चर्स। इसका आंसर होगा बर्लिन वॉल, सेकंड वाला ऑप्शन। आज के लास्ट ऑप्शन है, लास्ट क्वेश्चन है, ये आंसर देख लीजिए बिटकॉइन का। नेम दिस करेंसी व्हिच वाज इन्वेंटेड इन 2008। इसका आंसर तो ज़रूर बिटकॉइन ही है। नेक्स्ट, तो देखा हमने लाइक ड्रामे के कॉन्टेस्ट में एलिजिबल हो गए और जीतने का मौका मिल गया फूजी फिल्म इंस्टेंट मिनी 9 इंस्टेंट कैमरा। तो ठीक है, आप भी क्विज को खेलिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल में जुड़ी रहिए, टेलीग्राम चैनल में जुड़ी रहिए ताकि आपको आंसर पहले ही मिल जाए। अमेजन, फ्लिपकार्ट, खाता बुक सभी कुछ मिल लेता है। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में।